नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप। आशा करता हूँ सब ठीक होगा। मैं आपका दोस्त एक नई वीडियो एक नए उपचार के लिए लेकर आया हूँ। आज मैं आपको नारियल की मूंछ से खांसी का इलाज बताऊंगा। तो आप तैयार हैं? एक पेन और कापी रख लें। और साधारण सी विधि है, मगर लिखेंगे तो दवा बनाने में आसानी होगी। इसके लिए आवश्यक सामग्री है नारियल की मूंछ, कटोरी, एक माचिस और शहद व एक चम्मच। आप जानते हैं नारियल एक औषधीय गुण वाला फल है। इसका प्रत्येक भाग किसी न किसी रूप में उपयोगी है। आज मैं आपको इसकी मूंछ मतलब छिलका के औषधीय उपयोग के बारे में बताऊंगा। इसमें आपको क्या करना है, नारियल की मूंछ निकालकर उसे एक कटोरी में जलाकर राख बना लें और उसे कपड़े से या चाय की छन्नी से छान लें ताकि रेशे ना रहें और खाने में दिक्कत ना हो। इस छनी हुई राख को एक छोटे डिब्बे में भरकर रख लें। इसके बाद आप एक चम्मच भर शहद लेकर उसमें 3 से 5 ग्राम यह जो आपने राख बनाई थी उसको डालकर अच्छे से मिला लें और सुबह, दोपहर, शाम कर लगभग 3 या 4 बार खाएं। आप विश्वास नहीं करेंगे कि आपकी कितनी पुरानी खांसी हो, इससे 101% आराम लगेगा ही। ये तो रही खांसी की बात। अगर आप बवासीर से परेशान हैं तो बिल्कुल चिंता ना करें। नारियल की ही बनी एक और औषधि जिसको मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें और मेरे साथ जुड़े रहें। अभी इतना ही। जय हिंद, जय भारत। सब सुखी रहें, निरोग रहें और स्वस्थ।